किनारे पर खड़े रहते हैं मंजर देखने वाले, किनारे पर खड़े रहते हैं मंजर देखने वाले, समंदर में तो उतरेंगे समंदर देखने वाले। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। अरिहंत क्लासेस की तरफ आप सभी का स्वागत है। और इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा हो चुकी है, बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हैं और बहुत सारी चीज़ें होनी बाकी हैं। और जो चीज़ें होनी बाकी हैं वो उन्हीं चीज़ों से हम भ्रमित हैं कि कब कौन सी चीज़ होगी, कब रिज़ल्ट आएगा, कब सेकंड स्टेज का रिटन टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सब कन्फ्यूज़न ही है, एक सोचना हो जाता है लोगों के लिए जो भी जिन्होंने भी पेपर दिया है। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ मैं टाइपिंग के बारे में। जितने भी लोग टाइपिंग कर रहे हैं, टाइपिंग सीखने वाले हैं, या जिनकी टाइपिंग स्पीड अच्छी भी है और स्पीड नहीं भी अच्छी है, तो उन सभी के लिए वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, उसके बाद ही वीडियो को रेटिंग दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, जो प्रश्न है हमारे मन में वो क्या है कि हम टाइपिंग कैसे सीखें। बहुत लोग हैं अभी नहीं सीख रहे हैं, या सीख रहे हैं तो अच्छे तरीके से नहीं सीख पा रहे हैं। तो वो प्रश्न उठता है कैसे सीखें टाइपिंग और अपनी टाइपिंग स्पीड को कैसे बढ़ाएं। जिन लोगों ने अभी हाल ही में शुरू किया है या पेपर देने के बाद शुरू किया है, तो टाइपिंग स्पीड की समस्या हो जाती है। कह रहे हिंदी की अच्छी हो रही है तो अंग्रेजी अच्छी नहीं हो रही है, किसी की अंग्रेजी की अच्छी बन रही है तो हिंदी की स्पीड नहीं आ रही है। कौन सी फ़ॉन्ट पर टाइपिंग होगी। बहुत लोग हैं महानुभाव जिनको हम कह सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ लोग निकलते हैं जिनको लगता है कि कभी कभी तो ऐसा हो जाता है कि आंसर की उन्होंने नहीं देखी तो उनको लग नहीं रहा था टाइपिंग होनी है। अब आंसर की देख लिए तो उसके बाद उनको पता चल रहा है, तो वो सारी चीज़ें उनको देखनी है। तो फ़ॉन्ट है, हालांकि इस पर ज़्यादा बात नहीं करने वाले हैं। तो टाइपिंग करते समय किन बातों का ध्यान रखना है, ये सबसे बहुत ही ज़रूरी बात है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि टाइपिंग हम कर रहे हैं तो किन बातों को हमें ध्यान रखना है घर से लगा करके एग्ज़ाम हॉल तक की। तो उन सभी बातों के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। और बात करते हैं कि सबसे पहले क्या करें, हम क्या करें। तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने कीबोर्ड को जानना चाहिए। हमें अपने कीबोर्ड को जानना चाहिए कि कीबोर्ड हमारा है कैसा, ठीक। क्योंकि जैसा कीबोर्ड आपके पास है वैसा ज़रूरी नहीं है कि आपको एग्ज़ाम हॉल में ही मिले। तो कीबोर्ड को जानें, और कीबोर्ड में आप देखिएगा जो एफ़ की होती है और जे की होती है, तो वहाँ पे कुछ उभरा हुआ आपको नीचे एक हिस्सा मिलता है, एक पट्टी सा थोड़ा सा उभरा हुआ हिस्सा होता है। तो वो जानने के लिए वो मिड होता है, लगभग मिडल ऑफ द कीबोर्ड होता है। वहाँ पे आपको हैंड्स, जो आपकी इंडेक्स फिंगर है दोनों हाथों की, वो रखनी होती हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा एफ़ एंड जे कीज़ का। तो इसी के हिसाब से आपका सारा कीबोर्ड चल रहा है। फिर दोस्तों आगे हम बात करते हैं कीबोर्ड में ही होम रो, टॉप रो, बॉटम रो। होम रो कौन सी है, एसडीएफ वाली है, उसके ऊपर वाली टॉप रो को कही जाती है, उसके नीचे जो है वो बॉटम रो कही जाती है। तो ये रोज़ हैं, इनका ध्यान रखिए आराम से। और जो एफ़ एंड जे कीज़ बताई मैंने, ये कीबोर्ड को जानने का आसान तरीका है, उंगलियां रखने का आसान तरीका है, आप वहाँ से जान सकते हैं। जिनको बिल्कुल शुरू से घर पे ही सीखना है ये उनके लिए है। फिर आगे बढ़ते हैं, स्पेस बार हमें प्रेस करना होता है। हर वर्ड के बाद हमें क्या करना होता है, स्पेस देना होता है। तो स्पेस बार के लिए जो मेरा अपना अनुभव है, मैंने इलाहाबाद हाई कोर्ट की भी टाइपिंग दी, 2019 में भी दी, 2017 में भी दी। इसके पहले जूनियर असिस्टेंट 2016 में भी मैंने टाइपिंग करी थी। मैं 2 परीक्षाओं में असफल रहा, 2019 में मुझे सफलता मिली। तो जो मेरा अपना अनुभव है, मेरा अपना अनुभव कहता है टाइपिंग के बारे में, स्पेस बार के लिए हमेशा दाएँ हाथ के अंगूठे का इस्तेमाल करें, ठीक है। तो आपके लिए ज़्यादा आसानी रहती है। स्पेस बार के लिए हमेशा राइट हैंड का जो थंब है उसका यूज़ करना चाहिए, उसका इस्तेमाल हमें करना चाहिए। टाइपिंग करते समय आपके बैठने का तरीका क्या है, किस जेस्चर में आप बैठे हुए हैं, किस पोजीशन में आप बैठे हुए हैं, ठीक। कमर क्या है, कमर सीधी होनी चाहिए। कभी ऐसी आरामदायक चीज़ पर ना बैठें जिधर हमारी कमर क्या होती है, पीछे की तरफ हो जाती है, बैठते नहीं बनता है, तो हाथ रखते भी नहीं बनता है। तो ये चीज़ें हैं। और आगे बात करते हैं, टाइपिंग करते समय कीबोर्ड की तरफ बिल्कुल भी ना देखें, ठीक। कीबोर्ड की तरफ तो आपको देखना ही नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी स्क्रीन की तरफ देखना है। स्क्रीन पर जो भी मैटर आ रहा है, स्क्रीन पर अगर आप ऑनलाइन टाइपिंग कर रहे हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर की मदद से टाइपिंग कर रहे हैं, तो सिर्फ और सिर्फ आपको स्क्रीन की तरफ देखना है और स्क्रीन पर देखते हुए ही टाइपिंग करना है, ठीक है। कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना। अगर आपका कीबोर्ड की तरफ ध्यान जाएगा तो आपका ध्यान भटक जाएगा। तो स्क्रीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि कीबोर्ड। फिर आगे बात करते हैं, हाथों को कभी भी कीबोर्ड के सहारे ना रखें। मतलब ये तो खैर कंफर्ट पे भी होता है। कभी कभी हम क्या करते हैं, हमारी कलाइयाँ जो हैं वो मेज़ पर रखी रहती हैं, तो मेज़ पर रखे रखे वो तो कंफर्ट हो जाता है। और इसके अलावा क्या होता है कि कभी कभी हम फिर कीबोर्ड के सहारे भी हम छोड़ देते हैं हाथों को, तो उसके सहारे पे कभी भी नहीं रखना है, ठीक।
उसके सहारे पे कभी भी नहीं रखना है, और ना ही किसी भी की को हमें ज़्यादा देर तक प्रेस करना है या ज़्यादा ताकत लगा के हमें प्रेस नहीं करना है। ठीक, मान लीजिए आपका कीबोर्ड घर पे है, सही है, आपके हिसाब से चल रहा है, आप एग्ज़ाम हॉल में गए हैं टाइपिंग देने, तो वहाँ पे आप बाय द वे कोई ज़्यादा प्रेस हो जाती तो वो लेटर आपका रिपीट होता रहता है, टाइप होता रहता है बार बार, तो वो फिर आप उसका बैक स्पेस यूज करेंगे तो वो एक्यूरेसी पर इफेक्ट डालता है आपकी। ठीक, बैक स्पेस की का प्रयोग कम से कम करें, जहाँ पर ज़रूरी हो करिए, वैसे कोशिश करिए कि आप करें ही ना, और अगर तब भी कुछ बचता है तो आप कम से कम बैक स्पेस की का प्रयोग करें। ठीक, ये ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। फिर आगे बात करते हैं कि एक ही पैराग्राफ को बार बार ना करें, एक ही पैराग्राफ को बार बार ना करें। नए नए वर्ड्स आपको जानने हैं, जो मैटर वहाँ पे मिलना है वो अनसीन होगा आपके लिए। ठीक, तो आपको पैराग्राफ एक बार बार नहीं करना। नए नए वर्ड सीखने के लिए आपको अलग अलग पैराग्राफ करने होंगे। अगर आपको ज़्यादा दिक्कत होती तो एक पैराग्राफ को आप 1 या 2 बार कर लेते हैं, 2 बार कर लेते हैं, 3 बार कर लेते हैं, लेकिन एक पैराग्राफ को फिर बार बार पूरे दिन उसी को करते रहना, ये अच्छी बात नहीं। फिर दोस्तों है वही बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी कही कि कीबोर्ड के सारे हाथों को नहीं छोड़ना है और बलपूर्वक कीज़ को नहीं दबाना है। अगर ये आप दबाते हैं तो ये आपके लिए नुकसानदायक है। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, स्वयं को तनाव मुक्त रखें, बाह्य वातावरण से प्रभावित ना हों। घर पर आप करते हैं, एक रूम में बैठे होंगे, आप कहीं इंस्टीट्यूट को जाते हैं, टाइपिंग इंस्टीट्यूट को जाते हैं सीखने के लिए, वहाँ पर भी एक थोड़ा शांत माहौल आपको मिलता है। लेकिन जो एग्ज़ाम हॉल होता है, कहीं कहीं तो बहुत बड़े एग्ज़ाम हॉल होते हैं, वहाँ पे लगभग आपको 50 सिस्टम या 100 सिस्टम भी एक हॉल में मिल जाते हैं, तो वहाँ पर वातावरण अलग होता है। तो खुद को घर से लगा करके एग्ज़ाम हॉल तक आपको, टाइपिंग हॉल तक आपको तनाव मुक्त अपने आप को रखना है। कोई भी जो एक्सटर्नल एटमॉस्फेयर है उससे आपको प्रभावित नहीं होना है, उससे इफेक्ट नहीं होना है। आपको सिर्फ अपने आप पर फोकस करना है, अपने मन पे फोकस करना है, अपनी टाइपिंग पर फोकस करना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। जब आप टाइपिंग हॉल में जाएंगे तो मेरी इस बात को ज़रूर ध्यान आपको आएगा और तब आपको लगेगा कि हाँ, ये बात सच थी। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने कुछ बातें की हैं। फिर हम बात करते हैं की पॉइंट्स की, कि की पॉइंट्स क्या हैं। देखिए, स्क्रीन से उचित दूरी बनाकर बैठिए। ठीक है, स्क्रीन से जो आपका एक पर्टिकुलर जो भी डिस्टेंस होता है वो आप लेकर के बैठिए, जिससे आपको कंफर्ट भी रहे, आपको स्क्रीन भी दिखती रहे, इतना नज़दीक भी ना हो या इतना दूर भी मत होइए। तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे आप बैठिए जो सूटेबल हो आपके लिए। और फिर बात करते हैं स्क्रीन ब्राइटनेस। आपका अपना सिस्टम है तो आप स्क्रीन ब्राइटनेस को अपने हिसाब से एडजस्ट करके रखें, जो आपके लिए बेहतर हो। ठीक, उंगलियों के नाखूनों को आप ज़्यादा लंबे आपको नहीं रखना है। अगर आप उंगलियों की, खास करके गर्ल्स या जो मतलब गर्ल्स हैं, वो इस बात को ध्यान रखें, उंगलियों के जो नाखून हैं वो ज़्यादा लंबे आपको नहीं रखने हैं। ठीक है, इसका नुकसान हो सकता है। अब अगर आपकी हैबिचुअल है, आपकी हैबिट पड़ी हुई है तो कोई बात नहीं है, वैसे उंगलियों के नाखून ज़्यादा लंबे आपको नहीं रखने हैं। दोस्तों, टाइपिंग करते समय किसी से बातें ना करें। ठीक, ना घर पे, ना ही एग्ज़ाम हॉल में, टाइपिंग हॉल में। और ज़्यादा देर तक टाइपिंग ना करके एक अंतराल पर टाइपिंग करें। ये भी बात बहुत ही महत्वपूर्ण है कि ज़्यादा देर तक टाइपिंग नहीं करें। बहुत लोग क्या है कि 2 घंटे 3 घंटे तक लगातार टाइपिंग करते रहते, दैट्स नॉट फेयर। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ 10-10 मिनट की टाइपिंग होनी है आपकी, हिंदी की और अंग्रेजी की। तो आपको बहुत ज़्यादा ये है कि आधे घंटे आप अंग्रेजी की कर लें और आधा घंटा थोड़ा ब्रेक करके फिर आधे घंटे आप इंग्लिश की कर लें। फिर अगर आपका मन करता है तो आप थोड़े एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, एक इंटरवल के बाद फिर आप क्या कर सकते हैं, आधे आधे घंटे फिर आप कर सकते हैं, फिर एक इंटरवल के बाद आप कर सकते हैं। तो ये कंटिन्यू 2-3 घंटे टाइपिंग करना आपके लिए घातक हो सकता है, तो ये चीज़ ना करें। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये जानकारी साझा मतलब जो मैंने की है आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए मतलब यूज़फुल रही हो, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए जुड़े रहिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ साझा कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और अगर आपको कोई भी डाउट है टाइपिंग को लेकर के, मंगल इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड को लेकर के, या किसी भी चीज़ को, या कोडिंग के लिए जो भी होती हैं, तो आप कमेंट कर सकते हैं, बेझिझक आप पूछ सकते हैं। वीडियो को अंत तक आपने देखा, बहुत बहुत आभार। और सब्सक्राइब भी किया, उसके लिए थैंक यू। नमस्कार, जय हिंद।